शाम म्यूट करो आवाज अभी। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून बेटा। गुड आफ्टरनून मैम। गुड मैम। गुड आफ्टरनून क्लास। गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून बच्चे। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून बेटा। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून सानिया। आर यू फीलिंग ऑल राइट नाउ? यस मैम। परफेक्टली वेल। यस मैम। यस मैम। मॉर्निंग मैम। यू गुड मॉर्निंग बेटा। ओके गुड आफ्टरनून। सॉरी वर यू सफरिंग फ्रॉम कोविड और इट वाज टाइफाइड और इट वाज फीवर ओनली? मैम इट वाज अ सिंपल इंफेक्शन। ओके यस मैम। अच्छा सो नाउ एवरीथिंग इज फाइन? यस मैम। ओके एंड शैली यस्टरडे यू वर नॉट देयर इन द क्लास बच्चे, व्हाट हैपेंड? मिस माय नेटवर्क वाज नॉट प्रॉपर। ओके सो दैट इज व्हाई यू कुड नॉट अटेंड। गुड मैम। व्हाट वी डू टुडे बेटा? वी आर गोइंग टू स्टार्ट द न्यू चैप्टर ऑफ हिस्ट्री दैट इज एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन। आई होप आई एम ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू। गुड आफ्टरनून। यस मैम। फाइन फाइन। आई एम शेयरिंग अ पीपीटी विद यू ऑल, दो वील डू इट फ्रॉम द बुक ओनली, बट जस्ट टू हैव इंट्रोडक्शन ऑफ द चैप्टर। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून श्रेया, हाउ आर यू? मैम फाइन। Good. Can you see the screen? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Fine. Yesterday only I wanted to start this chapter with you all, but because we had a combined class and already with that section I had started with the chapter, so I thought it will be a little this thing for them also, a torture doing something two times, right? Okay, fine. Industrialization, we all have read about this, we all have experienced also, and in the present time we know what is this industrialization, right? Yes ma'am. Yes ma'am. If I ask you what is industrialization, will you be able to tell me? Can anybody tell me what is industrialization? Yes. Who will tell me what is industrialization? Ma'am, the habit of living in an area. That is industrialization. Ma'am, a system in which industry is the base of the establishment of basic industry. Of ma'am, development of industries means factories or improvement. Okay, what else? Development of industries in a country or a region on a wide scale. ये तो आप लोग मुझे पढ़ के बता रहे हो। अब आप अगर हम आपसे इन जनरल पूछें कि व्हाट इज इंडस्ट्रियलाइजेशन, आप अपने शब्दों में हमें अगर बताना चाहोगे तो क्या बताओगे?
Huh? Ma'am, it can be increase in employment. Okay, increase in employment, we can say. What else we can say? Ma'am, increasing the industries for the people who are not eligible for the other work. But don't you think that if we have to work in industrialization, we can say, ma'am, for developing more cities, railway stations, ma'am, industrialization and economic change in society. Okay. Ma'am, what we have to tell? Beta, I am asking that what do you mean by industrialization? Ma'am, the developing of industries. Ma'am, the age where industries developed a lot. Exactly. What Dhananjay said is correct. Development of industries. See, when we talk of... Not ma'am, I said it. Achha, okay. Ma'am, me also. Okay, fine. Chalo, I agree that you all said this. Now, can I have cameras on everybody, those who are there in the class? Please put your cameras on, everyone. Ma'am, I don't get a clear audio if I switch on my camera. Pardon? Me too. Ma'am, I don't get a clear audio if I switch on my camera. Only for a few seconds, I want you people to switch it on. All together, all of you. Malay, Shelly, Vivan, Sanya. Done? Yes. All yes, done? Ma'am. No, still Kapil has not switched on his camera. Kapil? Faiz? Ayush, Deepshikha, Vivan? Maleswali? Ma'am, my video is switched on. Okay, Dhananjay. Dhananjay, beta. Yes. Kapil. Is he there in the class, Kapil Patel? Yes, ma'am. Beta, camera on kariye, bache. Ye ek on karta hai, ek band kar deta hai. Vivan, camera on rakho. Fine. Right. Those who can keep the cameras on, be with camera on in the class, and those who face problem, they can switch it off. Right? Okay, ma'am. Fine. Can you see the screen? Earlier, I think I shared the screen with you people. Were you able to see that? Yes, ma'am. Yes, ma'am. I'm sharing it again with you. I have to share the screen. Okay. Ma'am. Yes, beta. Ma'am, in this chapter, ma'am, we will read about this country. Dhananjay, I'm perfectly all right, beta. Do I look like unwell as if I am unwell? Maybe because I'm not wearing my specs, no, that is why. Okay. Fine. See, this chapter is all about, you know, industrialization. How the coming of industries changed the lives of the people. Right? Now, before we start with the chapter, can you see these two pictures? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. What can you see in this?
ma'am, dawn of the century. Dawn of the century. March 2 September by E.T. Paul. बेटा एक मिनट रुको, क्या टेंथ सी का भी अरेंजमेंट आ गया है क्या? जस्ट अ सेकंड बेटा, ये कनिका चौहान तो टेंथ सी की हैं ये? यस मैम. यस मैम. चलो चलिए. हाँ जी, व्हाट कैन यू सी इन द फर्स्ट पिक्चर, कैन यू टेल? मैं मार्च 2 सितंबर. ओके मार्च एंड 2 स्टेप इज रिटन, इट इज नॉट सितंबर, 2 स्टेप. ओके बट व्हाट लिख, हमें मुझे लगा शॉर्ट फॉर्म लिख लीजिए. तो स्टेप सितंबर की एसईपीटी लिखेंगे ना, एसटीपी स्टेप क्यों लिखेंगे बच्चे? मैम बाय ईटी पॉल. अच्छा ठीक है, और क्या दिख रहा है आपको पिक्चर में? मैम डॉन ऑफ द पॉल, डॉन ऑफ द शिकागो पेन्यूमल टूल. नहीं, हम अभी सिर्फ फर्स्ट पिक्चर की बात कर रहे हैं बेटा, उसको ध्यान से आप देखो. आप मुझे बताओ कि आपको उसमें क्या दिख रहा है. मैम अ लेडी गर्ल होल्डिंग शाइनी ऑफ द लेडी होल्डिंग अ सेंचुरी. मैम एंड द फैक्ट्रीज आर. हाँ, लेडी इज लुकिंग लाइक. और बताओ मैम व्हाट इज दिस? माय लेडी इज लुकिंग लाइक एंजल. हाँ, लुकिंग लाइक एंजल. ओके व्हाट एल्स? मैम शी इज स्टैंडिंग ऑन द बर्ड. मैम वी कैन सी द हाउ द थिंग्स आर इवॉल्व मैम लाइक बिहाइंड द लेडी. हाँ, what can you see behind the lady? Very good Ayush, तुम्हारी observation बहुत अच्छी है, मुझे अच्छी लगती है ये चीज. हाँ, क्या है? मैम बस मैम clear नहीं है photo. मैम clear नहीं है photo. मैम behind the lady मैम industries are built. मैम industry development on over the century. अच्छा रुको, हम book share करते हैं, एक मिनट रुको. Let me stop the share. Let me share the book with you. Where has book disappeared? Class, do you have your books with you? SST books? Yes, ma'am. Yes, ma'am. If you open your book, if you open your book, you will see a picture over there. Yes, ma'am. Yes. Dekha? Kya hai us picture mein? Ma'am, a lady holding something in her left hand. Ma'am, a lady holding. Ma'am, she is holding the flag of new century. Flag? Century. Ma'am, sign up for prayer. Ma'am, we can see how the machines are evolved through the century. Ma'am, camera. Yes, ma'am, how the things are evolving throughout the century. Ma'am, how the development occurred through the whole century. How the? Development, ma'am. Ma'am, how the things evolve? Ma'am, it is the development all over the century. Throughout the century. Just a second. Is the picture clear in the book? No, ma'am, not at all. Yeah, ma'am, it is black and white. It is still blur. I'm trying to get a clear picture. Fine, got it. Okay. Here we go.
I think now the picture is clear. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. What yes, can you ma'am. See behind? What can you see behind the lady? Ma'am, how the machines are there? The machinery. Yes, very good. Ma'am, evolution the lines of machines. The brain, camera, evolution of machines. And ma'am, machines. Ma'am, cars and train. Ma'am, train. Ma'am, and the girl is standing on a owl. Ma'am, statue of owl. नहीं ठीक से देखो आपको owl दिख रहा है? Yes, ma'am, मुझे तो owl ही दिख रहा है. ध्यान से देखो आउल है यस मैम अक्षदा आपको क्या दिख रहा है बेटा मैम ईगल मैम आउल ध्यान से देखो बेटा आउल कैसे दिख रहा है मैम इसकी आगे गोल गोल है मैम आउल की तरह आउल की तरह लग रहा है पर वो आउल नहीं है व्हील है बच्चे पहिया पहिया है पहिया Yes, ma'am. A wheel with wings. Ma'am, no, ma'am. Pankh bhi nahi hai iske to. Wheel with wings. Yes, ma'am. Wheel with wings. Exactly. Ma'am, a flying wheel. No, ma'am. It is not looking like a wheel. Beta, dekho, ye jo picture bana hai. Listen, class. Ye jo picture bani hai. It is depicting something. It is showing something. Ye symbolize karti hai kisi cheez ko. Ab ye kya symbolize kar rahi hai? Ye hum पढ़ेंगे देखो आपने देखा कि जिस तरीके से हमने पढ़ा था चैप्टर वन में कि एलेगरीज बनाई गई थी एट द टाइम ऑफ नेशन स्टेट जब रेवोल्यूशन हुए अलग अलग कंट्रीज में जब यूनिफिकेशन हुआ तो एलेगरीज बनाई गई उन एलेगरीज के थ्रू एक मैसेज कन्वे हुआ कि भाई नेशन को पर्सोनिफाई करा गया ठीक ऐसे ही जो डाउन ऑफ द सेंचुरी डाउन का मतलब क्या होता है डस्क एंड द डाउन पढ़ते हो ना आपने कभी पढ़ा है डस्क एंड द डाउन इंग्लिश में फ्रेज यूज होता होगा ये फ्रॉम डस्क टिल डाउन तो क्या होता है डस्क एंड डाउन का डस्क टिल डाउन का मतलब क्या होता है मैम डैश बताओ मैम सॉन्ग है लेकिन कभी मीनिंग नहीं जाना हाँ मैम नॉट क्लियरली नो मैम मींस समथिंग मैम अटैच टू द ग्राउंड हाँ मैम आई नो द मीनिंग ऑफ डाउन क्या है बताओ मैम बिगिनिंग And dusk? Mem beginning. Dusk kya hai? Dusk. Mem dusk. Dusk kya hota hai? Yes, sir. Mem a darker stage of twilight. A darker stage of? Twilight. हाँ बिल्कुल आपने सही बताया डाउन ऑफ द सेंचुरी मतलब बिगनिंग ऑफ अ न्यू एरा बेटा एक मिनट ना आप लोग रहो क्लास में ये कोई बच्चा बदमाशी कर रहा है अलग अलग नामों से टेंसी के बच्चों के मीटिंग में आ जा रहा है जरा आप रुको हम इसे अंदर ले उसके बाद बात करें इनसे है ना Okay, we have Kanika in the class. Bita Kanika, can you hear me? Kanika, can you hear me? बेटा कनिका बेटा आपकी आवाज नहीं आ रही है कनिका कनिका बेटा कनिका चौहान दो जगह पे कैसे हो सकती है मुझे बता दो एक बार And there is only one Kanika. बेटा कनिका चौहान जो है 9th 10th C की स्टूडेंट है वो अपनी
इंग्लिश ग्रामर की क्लास में इस समय मौजूद है और वो साथ ही साथ हमारे पास कैसे हो सकती है? Who is this Kanika in the class? May I know? है बेटा चलिए मैम हाँ बेटा बताओ मैम बच्चों के मैम कैसे कैसे शौक है मैम लड़की बनने का शौक है इसका तो क्या पता कोई लड़की हो हाउ डू यू नो कोई लड़का है क्यों आयुष मैम ऐसी हरकतें ही करते हैं चलो लेट इट बी जो भी था उसे लगा कि वो एंट्री लेके नाम चेंज कर लेगा बट हमने उसको डिसेबल करा हुआ है रीनेम को दिस इज द रीजन व्हाई आई हैव डन दैट ओके चलो ठीक है वी वर डिस्कसिंग अबाउट दिस पिक्चर जानते हैं जब भी हमें किसी चेंज को बताना होता है अगर हम वर्बली नहीं बता पाते हैं उसको तो हम कई बार हम उसको पोर्ट्रे कर देते हैं हम उसको उसको पिक्चराइज कर देते हैं ना yes, ma'am. तो उस, yes, ma'am. उस पोर्ट्रेइंग से उस पिक्चराइजेशन से लोग बहुत अच्छे से समझ पाते हैं कि हम क्या कहना चाह रहे हैं तो ये जो पिक्चर है वो ये बताना चाह रही है कि 1900 में ये पिक्चर आई थी ये पेंटिंग आई थी और वो ये बताना चाह रही थी कि एक नए एरा की शुरुआत हो चुकी है उस नए एरा में हमें बहुत सारी चीजें देखने को मिलेंगी जिसमें कि आप ये देखो ये जो भी पीछे इक्विपमेंट्स दिए हैं इसमें कैमरा है इसमें आपका मशीन्स है इसमें आपका जो है गाड़ियां हैं रेलवेज है तो ये सब उस टाइम पे जब 19th सेंचुरी शुरू हुआ हमारा तो उस टाइम पे ये अब ये मोहम्मद हसीन कहाँ से आ गए हसीन आर यू देयर इन द क्लास अच्छा मस हसीन को ले लें हसीन शायद एग्जिट हो गए थे चलिए तो ये दिखा रहा है कि किस तरीके से एक नए एरा की शुरुआत हो रही है डाउन ऑफ द सेंचुरी बिगनिंग ऑफ अ न्यू एरा और उस नए एरा में हमें बहुत कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जो कि कभी हमने इमेजिन भी नहीं करा होगा मतलब ये बता रहा है कि भाई नया एरा जो है वो शुरू हो गया है और उस नए एरा में बहुत सारे चेंजेस हमें देखने को मिलेंगे हमें एक्सपीरियंस करने को मिलेंगे ठीक है इतना क्लियर हुआ yes, ma'am. ठीक है अब हम yes, अब हम इस दूसरी पिक्चर पे yes, आते हैं ये जो दूसरी पिक्चर है इस पिक्चर में भी अगेन दो लोग दिखाए गए हैं इनको मैजिशियंस का नाम दिया गया जादूगर का नाम दिया गया है ठीक है मैजिशियंस क्या होते हैं आपको पता है ना क्लास yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. मतलब उनका काम होता है जादू करना तो जैसे एक जादूगर दिखाया है अलादीन जिसको हम लोगों ने बहुत पढ़ा है जिसके बारे में हमने शोज भी देखे हैं टीवी एनिमेशंस भी देखे हैं ठीक है अलादीन के बारे में आपने अलादीन की स्टोरी सुनी होगी ना पढ़ी भी होंगी बचपन में यस मैम यस ही वाज कंसीडर्ड एज अ हियर इन दिस पिक्चर ही हैज बीन कंसीडर्ड एज अ मैजिशियन क्यों क्योंकि वो अपने मैजिक लैंप से जो मन करता था वो चीज कर देता था यहाँ उस मैजिक लैंप को रगड़ा और कहा एक जो है सुंदर सा पैलेस बना दो बन गया मैजिक लैम्प को रगड़ा कहा खूब सारा खाना दिखा दो तो खाना आ गया कहा कि हमें जो है एक जगह से दूसरी जगह पे उठा के बिठा दो तो वो उसने मैजिक लैम्प को रब करा और वो काम हो गया ठीक है तो ये चीज हो गई राइट यस मैम यस मैम और अब जो दूसरा मैजिशियन जो है वो एक मैकेनिक है उसके पास जो टूल्स हैं उस टूल से आप देख रहे होगे बहुत सारी अलग अलग वो दिख रहे हैं आपको यहाँ पे फिगर्स में क्या क्या दिख रहा है आपको एफिल टावर मशीन कार ट्रेन हाँ एफिल टावर शिप मशीन शिप बिल्डिंग एंड ब्रिज वेरी गुड ब्रिज दिख रहे हैं वेरी गुड मैम शी एंड क्लाउड्स ठीक है स्टैंडिंग ऑन अ एग्जैक्टली तो ये जो दो मैजिशियंस हैं ये दो अलग तरीके के मैजिशियंस हैं क्यों क्योंकि देखो जिन जो अलादीन वाला जो अलादीन का जो पिक्चर दिखाया है उसमें उन्होंने ये बताया है कि किस तरीके से जो अलादीन है वो ईस्ट को और पास्ट को रिप्रेजेंट करता है ठीक है और ये जो नया मैजिशियन है जो मैकेनिक है ये कैसे वेस्ट को और किसको रिप्रेजेंट कर रहा है मॉडर्निटी को एक्सप्रेस कर रहा है सिम्बोलाइज कर रहा है ठीक है मतलब हम अपने टूल्स से हम अपने इक्विपमेंट से हम बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स खड़े कर दे रहे हैं हम ब्रिजेस बना दे रहे हैं हम शिप्स बना दे रहे हैं जो कि हम
फ्रैक्शंस ऑफ सेकंड्स में नहीं कर रहे हैं, दो इट इज टाइम टेकिंग बट दे आर वेरी स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर्स. उनका एग्जिस्टेंस हमें पता है कि क्या है, हमें पता है वो उसमें क्या टेक्नोलॉजी यूज हुई है, क्या चीजें यूज हुई हैं जो कि हमने जो है जिसको यूज करके हमने ये स्ट्रक्चर्स खड़े कर दिए. ठीक है, तो ये दोनों पिक्चर्स जो है अपने टाइम में बहुत सिम्बॉलिक थी, क्योंकि ये सिम्बॉलिक इसलिए थी क्योंकि ये उस चीज को बता रही थी जो कि लोग एक्सपीरियंस करने जा रहे थे. राइट, इंडस्ट्रियलाइजेशन आने वाला था, इट ऑलमोस्ट आ चुका था, ऑन द वर्ज ऑफ स्टार्टिंग था बहुत सारी जगहों पे. स्पेशली अगर हम बात करते हैं कि भाई इंडस्ट्रियलाइजेशन सबसे पहले कहाँ पे आया, तो व्हाट विल यू टेल मी, विच प्लेस, विच कंट्री सॉ इंडस्ट्रियलाइजेशन फॉर द फर्स्ट टाइम? न्यूयॉर्क, इंग्लैंड. यूरोप, इंग्लैंड, यूरोप नहीं, इंग्लैंड में. यूरोपियन कंट्री, इंग्लैंड वॉज द फर्स्ट कंट्री जहां पे सबसे पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई. ठीक है, इतना क्लियर हुआ सबको? Yes, ma'am. तो ये जो दो पिक्चर्स दिखाई गई हैं, ये अपने आप में एक सिंबल है ये बताने के लिए कि किस तरीके से लोग भी ये फील कर रहे थे कि कैसे चेंजेस वर टेकिंग प्लेस. ठीक है, टेक्नोलॉजी के आने से, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो जाने से, वी द ह्यूमंस वर एबल टू प्रोड्यूस स्ट्रक्चर्स विच वर लॉन्ग लास्टिंग, विच हैड स्ट्रेंथ इन देम, जो कि इमेजिनरी नहीं था, वो कहीं ना कहीं सच्चाई से प्रेरित था. राइट, राइट. चलो, हसीन, आर यू देयर? यस मैम. कैन यू रीड? यस मैम. In 19, a popular music publisher, E.T. Paul, produced a music book that had a picture on the cover page announcing the dawn of the century, as you see from the illustration. As you can see from the illustration. Illustration, as the center of the picture is a goddess-like figure. And the angel of dragging the flag of the new century, she is gently raised on a wheel with wings, symbolizing a time her flight is taking her into the future, floating about behind her, and the signs of the process are the signs of the process. Progress, camera, machines, Haseen, progress, railway, camera, machines, printing machines and factory. Printing press and factory. ठीक है? अगर हम बात करते हैं कैमरा की, अगर हम बात करते हैं मशीन्स की, अगर हम बात करते हैं प्रिंटिंग प्रेस की, और अगर हम बात करते हैं फैक्ट्रीज की, तो आप देखो कि ये सारी चीजों में इतना भयंकर इवोल्यूशन, जब ये इवॉल्व हुई थी, जब ये आई थी, सिंस इट्स यू नो सिंस द टाइम दे वर इंट्रोड्यूस्ड, और आज की डेट में अगर आप देखो इनको, एक मिनट बेटा, अगर आप आज के समय में इनको देखो, तो आप ये पाओगे कि जो कैमरास उस टाइम पे हुआ करते थे, उस टाइम के और आज के टाइम के कैमरास में जमीन आसमान का डिफरेंस है. डिफरेंस है कि नहीं है क्लास? यस मैम. यस मैम. व्हाट काइंड ऑफ डिफरेंस डू यू फाइंड? मैम, नाउ मैम, ऑल हैव कैमरा ऑफ ब्लैक एंड व्हाइट कलर, नाउ मैम दे आर कलर कैमरा, साइज, क्वालिटी. मले, कैन यू कम अगेन? मैम, देयर इज ह्यूज डिफरेंस ऑफ ब्लैक एंड व्हाइट कैमरास एंड नाउ वी हैव कलर्ड कैमरास है. और फिर सबसे बड़ी बात, पहले कैमरास को स्टैंड पे रखा जाता था, बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स होते थे, दो लोग उठा के लेके जाते थे, और आज की डेट में वी कैन होल्ड देम इन द हैंड. मतलब आप ये समझ लो, जो हमारे हाथ में मोबाइल है, वो एक चलता फिरता कैमरा है, जो कि मल्टी डायमेंशनल है, जिसके अंदर खूब सारे, आप देखो, पांच पांच कैमराज लगे हुए फोन आ रहे हैं, तीन तीन, चार चार, दो दो, ठीक है, उसकी हाई डेफिनेशन वाले भी आ रहे हैं. ठीक है, तो हर चीज में जो उस टाइम पे इनिशिएट हुई थी, आज की डेट में देयर हैज बीन अ ह्यूज चेंज इन दैट. ठीक है, बदलाव आया है, बेटर हुआ है चीजें. ठीक है, टेक्नोलॉजी के इवॉल्वमेंट की वजह से चीजें बेटर हुई हैं. ठीक है, अच्छे के लिए हुई हैं और बेटर हुई हैं. ठीक, ओके.
पर्स्ड का मतलब होता है बेटा, जब हम किसी चीज को किसी की एज पे लगा देते हैं, मतलब ये जो लेडी है, ये जो एंजल है, इसको व्हील के एज पे लगाया गया है और विंग्स, व्हील पे विंग्स लगा दिए गए हैं. पर्स का मतलब होता है टू, कैसे समझाए, टू टू सिट और टू पुट ऑन द एज ऑफ समथिंग. ठीक है, व्हाट इज, हाँ बेटा पूछो. हाँ, कैन टेल द स्पेलिंग ऑफ, कैन टेल द स्पेलिंग, स्पेलिंग ऑफ व्हाट मैम, पर्स. बेटा समझ नहीं आ रही क्या कह रहे हो, Why is Swali smiling so much? Hey Swali, make me also smile. My mother is disturbing me. Huh? My mother is disturbing me. Okay. Dhananjay, जी आप क्या पूछ रहे हो बेटा, थोड़ा जोर से बोलो बच्चे, आपकी आवाज समझ में नहीं आती है बाबू. Dhananjay, तो पर्स तो हमने बता दिया ना मीनिंग. मैं वही पूछ रहा है ये. चलिए कैरी ऑन नाउ. हु वाज रीडिंग? मैम हसी. हाँ चलो हसीन. yeah. हसीन नहीं पढ़ेंगे अब, लेट अग्रिम रीड. अग्रिम रीड बेटा. yes. The glorification of machines and technology is even more marked in a picture which appeared on the pages of trade magazine over 100 years ago. It shows two magicians. The one at the top is Aladdin from the Orient, who built a beautiful palace with his magic lamp. The one at the bottom is the modern mechanic who, with his modern tools, weaves a new magic, builds bridges, ships, towers, and high-rise buildings. Aladdin is shown as representing the East and the past. The mechanic stands for the West and modernity. These images offer us a triumphant account of the modern world. Within this account, the modern world is associated with rapid technological change and innovations, machines and factories, railway and steamships. The history of industrialization thus becomes simply a story of development, and the modern age appears as a wonderful time of technological progress. These images and associations have now become part of popular imagination. Do you not see rapid industrialization as a time of progress and modernity? Do you not think that the spread of railways and factories and construction of high-rise buildings and bridges is a sign of society's development? How have these images developed, and how do we relate to these ideas? Is industrialization always based on rapid technological development? Can we today continue to glorify continuous mechanization of all work? What has industrialization meant to people's lives? To answer such questions, we need to turn to the history of industrialization. Just a second. You have read till history of industrialization, right? Yes, ma'am. Okay. Do I need to explain the second picture that is given over here? I hope it is understood and clear. Yes, ma'am. Yeah? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. ठीक है. Now, see in the other three paragraphs, they have simply, you know, put up several questions over here. Now, and in the last paragraph, they are telling you that before we read about all these things, we need to understand that how circumstances developed for the setting up of the factories, and later on these factories, they turned into industries where big machines were installed, and the work that was done by the humans was later on, you know, replaced by the machines. आज की डेट में आप अगर आप देखो तो
अनएम्प्लॉयमेंट क्यों इतना बढ़ गया है? क्योंकि मशीन्स इतनी आ गई हैं जो कि 10 लोगों के काम को एक मशीन सफिशिएंटली कर देती है, ठीक है? तो कोई क्यों 10 लोगों को पैसे देगा अननेसेसरीली, जो कि वो एक मशीन परचेज करने पे 10 लोगों के हिसाब से 10 लोगों के बराबर काम करवा लेगा, राइट? और मशीन की कॉस्ट एक ही बार तो पे करनी है, ठीक है, हर महीने तो पे नहीं करनी है, राइट? वेयरिंग टेयरिंग जो भी है, साल में एक बार जैसे हम अपनी गाड़ियों की वो करवाते हैं, क्या करवाते हैं, सर्विसिंग कराते हैं, तो साल में एक बार करा ली, हो गया। जो मशीनरी हम यूज करते हैं उसको आप 2-3 साल में एक बार करवा लो, डिपेंडिंग अपॉन द यूजेज, ठीक है? तो धीरे धीरे दे आर सिंपली टेलिंग यू कि ये जो इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ उस इतने रैपिड स्पीड में जो ये इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, इसके पीछे क्या फैक्टर्स थे, what conditions, what circumstances were responsible for this industrialization, that we are going to read. And before we start with the industrialization, let us first read about proto-industrialization. Ab proto-industrialization kya thi? Proto-industrialization was a process jo ki industrialization se pehle tha. Ab is proto-industrialization mein hum padhenge ki kis tarike se pehli factories jo thi wo aayi, कैसे फैक्ट्रीज का इन्वॉल्वमेंट हुआ, कैसे इवॉल्व हुई ये, किस पर्पस के लिए ये आई, और क्यों ऐसा हुआ कि भाई जो चीजें लोग कर रहे थे धीरे धीरे मशीन्स ने उनको रिप्लेस कर दिया. व्हाट फैक्टर्स वर देयर, व्हाई पीपल वांटेड दैट मशीन्स शुड बी यूज्ड फॉर द प्रोडक्शन, हाउ बेनिफिशियल इट वॉज टू हैव मशीन्स, हाउ बेनिफिशियल इट वॉज टू हैव मशीन्स फॉर द प्रोडक्शन, राइट? राइट क्लास? यस यस मैम. चलिए, हमारे पास केवल 3 मिनट बचे हैं, तो इस 3 मिनट में हम थोड़ा सा एक पढ़ लेते हैं नेक्स्ट वाला पैसेज को, ठीक है? इन दिस चैप्टर वी विल लुक एट दिस हिस्ट्री बाय फोकसिंग फर्स्ट ऑन ब्रिटेन, द फर्स्ट इंडस्ट्रियल नेशन. इसको आप अंडरलाइन कर लो लाइन को, इट इज एन इंपॉर्टेंट लाइन. एंड देन इंडिया, वेयर द पैटर्न ऑफ इंडस्ट्रियल चेंज वॉज कंडीशनड बाय द कॉलोनियल रूल, राइट? चलिए, बिफोर द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, ये औद्योगिक क्रांति आने से पहले का समय कैसा था, किस टाइप के सर्कमस्टेंसेस थे, क्या कंडीशंस प्रिवेल कर रही थी इन द यूरोपियन कंट्रीज, दैट वी आर गोइंग टू रीड. कैन वी हैव मले रीडिंग और सॉली रीडिंग, एनी वन ऑफ यू हु इज कंफर्टेबल, अगर पढ़ सकते हो तो. इज इट ओके सॉली? हाँ, चलो. All too often we associate industrialization with the growth of factory industry. When we talk of industrial workers, we mean factory workers. Histories of industrialization very often begin with the setting up of the first factories. There is a problem with such ideas. Even before factories begin to dot the landscape in England and Europe, there was large-scale industrial production for an international market. This was not based on factories. Many historians now refer to this phase of industrialization as proto-industrialization. In the 17th and 18th centuries, merchants from towns in Europe began moving to countryside, supplying money to peasants and artisans, persuading them to produce for an international market. With the expansion of world trade and the acquisition of colonies in different parts of the world, the demand for goods began growing, but merchants could not expand production within towns. This was because here urban crafts and trade guilds were powerful. These were associations of producers that trained craft person, maintained control over production, regulated competition and prices, and restricted the entry of new people into the trade. Rulers granted different guilds the monopoly right to produce and trade in specific products. It was therefore difficult for new merchants to set up business in towns, so they turned to the countryside. Okay, fine. Malay, only this much.